अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास एक जूसर मशीन की मोटर आई है। तो ये किसी ने रिवाइंड की है, लेकिन ये धक्का स्टार्ट है मोटर। ये आपको चेक कराते हैं। ये हाथ लगता है तो चलती है। ये स्पीड भी इसकी सही है। लेकिन ये धक्का स्टार्ट है। ये आपके सामने में आपको चेक कराता हूँ। ये मोटर बंद हो गई। ये भी इसकी शाफ्ट को घुमाएंगे तो ये चलेगी। ये तो इसका फाड़ निकालते हैं कि धक्का स्टार्ट मोटर क्यों है। कार्बन भी इसके जो है सही डले हुए हैं, कार्बन भी टच हो रहे हैं। कार्बन का मसला इसका नहीं है बिल्कुल। इसका जो मसला है वो आर्मेचर के जो पॉइंट है, कम्यूटेटर है, वो चेक करना है। तो आर्मेचर इसका बाहर निकालते हैं, फिर इसको चेक करते हैं। आर्मेचर हमने बाहर निकाल लिया। अभी इसके कुंडे चेक कर, तो इसके ये कुंडे सारे चेक करते हैं। इसकी चेक करते हैं कि इसकी कौन सा कुंडा करंट नहीं पास कर रहा। ये कुंडा इसका जो निशान लगाया था, ये कुंडा इसका करंट पास नहीं कर रहा है। तो इसको चेक करते हैं, थोड़ा सा इसको पंचिंग करते हैं। सही करके इसको पंच करते हैं। तो ये हमने इसका कुंडा खोल लिया। अभी इसकी जो ये इसका कुंडा हमने खोल लिया। अभी आपको चेक कराते हैं। तो इसका ये कुंडा, ये यहाँ से इसका इंसुलेशन नहीं उतरा हुआ, इस वजह से ये काम नहीं करना। ये देखें, तो ये मसला है इसका। ये यहाँ से करंट पास नहीं हो रहा, ये इसका इंसुलेशन नहीं उतरा हुआ, यहाँ बता रहे हैं। ये देखें, ये अभी इसका ये हो गई है सेटिंग इसकी। थोड़ा इसका फोकस कर दूँ। ये भी आप चेक कर सकते हैं। ये जो कुंडा हमने खोला था, ये भी सेट हो गया। ये तो यहाँ से इंसुलेशन तार का नहीं उतरा हुआ था, इस वजह से ये करंट पास नहीं कर रहा था और ये धक्का स्टार्ट था। तो अभी इसको पंच करते हैं, फिर आपको चेक कराते हैं। तो ये चेक कर सकते हैं कि ये हमारा अभी ये कुंडा जो हमने निशान लगाया था, ये करंट पास कर रहा है। ये अभी आपको चेक कराते हैं वापस। ये तो आर्मेचर हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। अभी धक्का स्टार्ट नहीं हो गई। इसकी मेन वजह थी कि ये इसकी कुंडे के साथ जो तार लगी थी वो सही, इसका इंसुलेशन नहीं उतरा हुआ था, इस वजह से जो है ना ये करंट पास नहीं हुआ। तो ये आप चेक कर सकते हैं। तो अब इसको फिट करते हैं।
फिर आप इसको चला के चेक कराते हैं। अभी आपको इसको चला के चेक कराते हैं। तो अभी इसको सीरीज़ पे रोकेंगे, ये खुद बहुत स्टार्ट हो गई, आप चेक कर सकते हैं। ये 100 वाट की सीरीज़ है, ये हम इसमें टेस्ट कर रहे हैं। तो ये देखें सीरीज़ का बल्ब जल रहा है। ये तो धक्का स्टार्ट, मोटर ख़त्म हो गई, ये आप चेक कर सकते हैं।